बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? हम भी अल्हम्दुलिल्लाह से ठीक हैं और आप लोग भी जहाँ रहें खुश रहें, हंसते मुस्कुराते रहें, शाद रहें, आबाद रहें, हमारी दुआ है जी। तो इस वक्त जो है हमारे गांव में सुबह सवेरे का टाइम है और हमारे गांव में जो है ना रात को बहुत ही तेज़ बारिश हुई है। रात के टाइम हालांकि जब शाम का टाइम था, कल मतलब कि शाम का टाइम था, तो कोई भी आसार नहीं थे हमारे गाँव में बारिश के। तो रात के वक्त जब हम जो है ना सोए और तकरीबन रात के 1 बजे जाके बारिश हुई है और बहुत तेज़ बारिश हुई है। तकरीबन 3 घंटे मुसलसल बारिश हुई है और अल्लाह की रहमत हुई है कि किसी का नुकसान नहीं हुआ, ये भी अल्लाह का शुक्र है। लेकिन 3 घंटे में मुसलसल बारिश होती रही है और उस 3 घंटे के दौरान जो है ना हमारे जो छत से पानी जो है ना वो टपकना शुरू हो गया था। छत से पानी जी हमारे इसलिए टपकना शुरू हो गया था क्योंकि हमारे जो है ना छत पे सोलर सिस्टम रखा हुआ है ना, वहाँ पे प्लेट्स रखी हुई हैं। तो वहाँ से जो है ना मुसलसल 3 घंटे की बारिश की वजह से जो है ना हमारी छत से जो है ना मतलब कि पानी नीचे से टपकना शुरू हो गया और जिसकी वजह से हमें बहुत ही ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा रात के टाइम। और जो है ना हमें ये मैं आप लोगों को दिखाती हूँ जो कि पानी टपका है हमारे बरामदे में से टपका है और नीचे से हमारी चारपाइयाँ पड़ी हुई थी। तो हमने अपने बस्तर तो उठा लिए थे कहीं वो गीले ना हो जाए, लेकिन चारपाइयाँ जो है ना तो वो कुछ हमारी गीली हो गई हैं। तो छत से ये देखें जी, ये छत से पानी टपका है और ये चारपाइयों के ऊपर भी टपका है। यहाँ ये आपको लोगों को नज़र आ रहा होगा गीला गीला से जो है ये ईंटें गीली गीली लग रही हैं। ये देखें जी, ये चारपाई पे ये इस जगह पे जो है ना ये स्पेशल यहाँ पे पानी टपकता रहा है, जो कि चारपाई भी नीचे से गीली हो गई है। और ये बरामदे में जो है ना ये पानी, बारिश का पानी इस वक्त जो है ना ये खड़ा हुआ है, जो कि छत से टपका है। अब जी हमने इसकी करनी है सफाई। सुबह सवेरे का टाइम हो चुका है तो अल्हम्दुलिल्लाह से हमने नमाज अदा की है और अब जो है ना हम सोच रहे हैं कि अब सफाई करते हैं। अल्लाह का शुक्र है कि 3 घंटे के बाद जो है ना वो बारिश रुकी और किसी भी गांव के किसी भी घर में जो है ना वो अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह की रहमत हुई है, किसी का नुकसान नहीं हुआ। आजकल जो है ना बहुत ही इन बारिशों की वजह से नुकसान हो रहा है और हमारी दुआ है कि जो मुसलमान इस वक्त मुसीबतों में हैं अल्लाह पाक उनके लिए भी आसानियाँ अता फरमाए और ये बारिश जैसी मुसीबतों से अल्लाह पाक निजात अता फरमाए। और जहाँ भी ये बारिशें हों अल्लाह पाक रहमत की बारिशें अता फरमाए तमाम मुसलमानों पर। और इस तरह की जो है ना वो मुसीबतें जो है ना हम सब से अल्लाह पाक जो है ना वो दूर फरमाए, हम सब को अपनी ज़ुबान में रखे। तो जी ये जो है ना हमने अब अल्हम्दुलिल्लाह से ये देखें ये सफाई हमने कर ली है। बारिश के पानी जो हमने हमारे बरामदे में रुका हुआ था उसको हमने साफ़ कर लिया है और खुश्क कर लिया, सफाई भी कर लिया, सैन को भी तकरीबन हमने साफ़ कर लिया। लेकिन ऊपर से जो है ना आसमान में अभी तक भी वो बादल जो है ना वो गर्दिश कर रहे हैं। अल्लाह रहमत ही करे, अल्लाह करे कि जब बारिश हो तो रहमत की हो। अल्लाह पाक जो है ना वो मुसीबतों से जो है ना अपनी ज़माने में रखे। तो जी ये हमने अल्हम्दुलिल्लाह से सफाई कर ली है। अब सफाई हुई है बरामदे की तो अब जाके सुकून हुआ है, पूरे घर की हमने सफाई की है क्योंकि रात को बहुत ही तेज़ बारिश थी और हम काफ़ी परेशान हुए थे। तो जी क्या कैसा लगा आज का हमारा व्लॉग? मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में।